मंगलाचरण का दूसरा भाग। उदासीन अरिमित हित सुनत जरई खल रीति, जानि पानि जुग जोर जन विनती करें प्रभुति। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र उसका भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिस की निहोरा, तिन निज ओर न लाऊ भोरा। बायस पली हहीं अति अनुरागा, होई निरामी से कबहू की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंदव संत असजन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं। परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वो अंतर ये है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर देते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना बुझहि एक संग जग माही। जलज जोग जिम गुण बिलगाई, सुधा सुरा सम साधु या साधु। जनक एक जग जल दिया गाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल अन भल निज निज कर तूति, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुरा सुर सरी, सुधा सुधाकर सुर सरी साधु। करण अनल कलिमल सरी व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जेहि भाव नीक तेहि सोई। भले और बुरे दोनों अपनी अपनी करने के अनुसार सुंदर यश और अपयश की प्राप्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध। इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है।
भल भला यही पै लहै, लहै नीचाय ही नीच। सुधा सराहिय अमरता, गरल सराहिय मीच। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। खल यघय गुण साध गुण गाह, उभय अपार उदधि अवगाह। चहिते कछु दुन दोष बखानी, संग्रह त्याग न बिन पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले व पोच सब विधि उपजाए, घनी गुण दोष वेद विल गाए। कहाँ वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की ये सृष्टि गुण अवगुण से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाध सुजात कुजाति। दानव देव ऊंच हरि नीचू, हमें सजीवन माहुर मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य लक्ष्य अंक अवनीसा। काशी मग सुर सर क्रमनासा, मधुमारव महिदेव गवासा। सर्ग नरग अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाध सुजात कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन सुंदर जीवन। मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर। संपत्ति दरिद्रता रंग राजा। काशी मगध गंगा करुणासा। मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई। स्वर्ग नरक अनुराग वैराग, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतार। संत हंस गुण गाय पै, परिहरि बाहरि विकार। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता, तब तज दोष गुण ही मन राता। काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले प्रकृति बस झुकय भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरि जन जी मिले ही, तलि दुख दोष विमल जसु देहि। भलव करहि भल पाए सुसंगो,
मिटय न मलिन स्वभाव भंगु। भगवान के भक्त जैसे उस युग को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। रख सुबेश जग वंचक जेऊ, भेष प्रताप बोझे है तेऊ। उघरहि अंत न होय निबाहु, काल नेम जिमि रावण राहु। जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता। परंतु एक ना एक दिन वो चौड़े आ ही जाते हैं, अंत तक उनका कपट नहीं निपटता, जैसे काल नीम रावण का राहु का हाल हुआ। वेश साधु सन्मानु, जिम जग जाम मंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जाम्बवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़े रज पवन प्रसंगा, की जय मिलय नीच जल संगा। साधु यसाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम दियहि गनिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साध के घर की तोता मैना राम राम सिमरते हैं और असाध के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियाँ देती है। तोम कुसंगत कारिक होई, लिखिय पुराण मंज मसी सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता, ओए जलत जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर शाही होकर पुराण लिखने के काम में आता है और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भी सज जल पवन पट, पाए कुजोग सुजोग। हो ही कुबैत सुबैत जग, लहाई सुलक्षण लोग। ग्रह औषधि जलवायु और वस्त्र ये सब कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम माक दो, नाम वेद विधि कीन। शशि शोषक पोषक समुझे, जग जस अपजस दीन। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राममय जानी। बंधव सबके
पद कमल सदा जोरी जुग पानी। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम मैं जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव तनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व वंदम किन्नर रजनी जर कृपा करहु जब सर्व। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर को मैं प्रणाम करता हूँ। आकर 4,84,000 जाति जीव जल नभ थल नभवासी। सिय राम मैं सब जग जानी करम प्रणाम जोरि जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज अंडज जरायुज जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर किंकर मोहूँ सब मिल कर झाल जल जो। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाहि ताते विनय करो सब पाई। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गाह लघुमति मोर चरित अवगाह। सूझ नये कहो अंक पाओ मन मति रंक मनोरथ राओ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी नहीं है। सोचता है मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मते अचे नीच ऊंच उचित आछी। अमीय चाहिए अमीय जुग जुरय न छाछी। चमिय सज्जन मोरी डिठाई। सुनिय पाल भजन मन लाए। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी डिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचनों को मन लगाकर प्रेमपूर्वक सुनेंगे। जो बालक कहा तो तरी बाता। सुनी है मुदित मन पित अरु माता। अति हैं कोर कुटिल को विचारी। जी पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरे के दोषों को भी भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कबीत के लाग नैनी का। सरस हुआ अथवा यति फीका। जे पर भनित सुनत हर साई। देवर पुरुष बहुत जग नाई। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता
किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जग अहो नर सर सरी सम भाई, जे निज बाड़े बड़े जल पाई, सज्जन सुकृत सिंध सम कोई, देखि पूर विद बाढ़े जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नत से प्रसन्न होते हैं। समुद्र साता कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों को उत्कर्ष देखकर पूर्ण पड़ता है। भाग छोट अभिलाष बड़, करऊँ एक विश्वास, पई सुख सुनि सुजन सब, कल करे उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि मुझे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। कल परिहास होए हित मोरा, ताग कहाँ कल कंठ कठोरा, हंसहि बक्का दुर्जात कहीं, हंसहि में मलिने खल विमल बत कहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे को कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक नाम पद ने हो, इन कहु सुखद हास रसे हो, आशा भनित मोरे मति मोरी, हंसी भय जोग हंसे नहीं कोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए ये भी कविता सुखद हास्य रस का काम कर देगी। प्रथम तो ये भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे ये हंसने के योग्य ही है, हंसने में इन्हें कोई दोष नहीं है। बहुपद प्रीत न समुझैनी की, तिनहि कथा सुनि लागहि फीकी, हरिहर पद रति मति न उतरे की, मधुर कथा रघुबर की। इन्हें ना तो प्रभु के चरण में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको ये कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीत है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते हैं, उन्हें श्री रघुनाथ जी की ये कथा मीठी लगेगी। राम भगति भूषित जिये जानी, सुनी है सुजन सराहि सुभानी, कभी न हो अव नहीं वचन प्रवीण, सकल कला सब विद्या ही। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से घोषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक् रचना में भी कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ।
कर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधान, भाव वेद रस वेद अपारा, कवित दोष विविध प्रकार। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भाव और रसों की अपार भेद और कविता के भांत भांत के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझमें नहीं है। ये मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथपूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। अनित मोरे सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक, सो विचार सुनि है सुमति जिनके विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। यही महा रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा, मंगल भवन या मंगल हारी, माँ सहित जय जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। अनित विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम विदु बदनी सब भांति समारी, सोहन बसन बिना वर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वो भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहित कुकवि कृतवाणी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहाई सुनई बुद्धताई, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदरपूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संतजन भौरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। जतबे कवित रस ये कहो नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोई भरोस मोरे मन आवा, कहीं न सुसंग बड़पन पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। ओम ममता जय सहज करवाए, अगर प्रसंग सुगंध बसाई। अनित भदेश वस्त भल वरणी, राम कथा जग मंगल करनी। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे ये भी अच्छी ही समझी जाएगी। मंगल कर निकले मल हरणी, तुलसी कथा रघुनाथ की।
गतिकोर कविता सर्द की जो सहित पावन बात प्रभु सोजस संगत फलित फली हो यही सुजन मन भावनी भव अंग भूति मसान की सुमिरत सुहावन पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भक्ति कविता रूपी नदी का चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांत टेढ़ी है, परंतु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से ये कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागहि अति सबहि मम बनित राम जस संग दार विचार की करहि को बंदिय मलय प्रसंग। श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी, जैसे मलय पर्वत की संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर बंधनीय हो जाता है। फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। सुरभि श्याम पहे विशदयति गुणत करई सब पान हीरा ग्राम सिय राम जस गावै सुनई सुजान। श्याम गौर काली होने पर भी उसका दूध उज्जवल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवारू भाषा में होने पर भी श्री सीता राम जी की यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। कथा विसर्जन होत हैं सुनो वीर हनुमान लखन सिय जानकी बसुआ पुरी नाम रामचंद्र। श्यामल कोमलांगम सीता समारोपित वाम भागम पांडव महासाय लोकाभिरामं रणरंगधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणाकरं तं श्रीरामचन्द्रं शरणं प्रपद्ये। त्वमेव माता च पिता त्वमेव बन्धो च सखा त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। मनोजवं मारुतुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं मानदेवसमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवानी अतुलितबलधामं हेम शैलाभदेयं धनुष्मणिकृशानं ज्ञानिनं ग्रगणं सकलगुणनिधानं कारणानां नीतं भगवद्प्रियभक्तं वाद्यातं नमामि। मन्त्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं जनार्दन यत्पूजितं मया देवा परिपूर्णं तत्। तुलसीपति रामचंद्र भगवान की जय। गुरु गंगे मैया की जय। सरयू मैया की जय। अयोध्या धाम की जय। मैया की जय। शंकर भगवान की जय। गणेश भगवान की जय। काली मैया की जय। सरस्वती मैया की जय।
बोलो मथुरा वृंदावन कृष्ण कन्हैया की जय, गुरु बालाजी महाराज की जय, केदार सरकार की जय, गुरु समाधि वाले बाबा की जय, गुरु भैरव बाबा की जय, गुरु गंगे वाले बाबा की जय। ओम नमः पार्वती पते हर हर महादेव। ओम नमः पार्वती पते हर हर महादेव। जयकारा से